बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज गभीर अवपात काली 3 दिन जाए प्रबल अति प्रबल वर्षा जारी कला येलो वार्निंग तेज पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जानिबा डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं कौन रही पाणीपाग को नहीं संपूर्ण तथ्य ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेरे उत्तर अभ्यंतरण ओडिशा और संलग्न गांगेय पश्चिमबंग उपरे केन्द्रीभूत गभीर अवपात गतकाली बारिपदा ठारू 10 किलोमीटर दक्षिण पूर्व और बालेश्वर 40 किलोमीटर उत्तर पश्चिम रही तेज आज अपराह बेलू यह उत्तर ओडिशा दक्षिण झारखंड और उत्तर छत्तीसगढ़ दे उत्तर पश्चिम दिग को गति करने संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती सूचना देते यह प्रभाव में राज्य में वर्षा जारी रही 60 स्थान में प्रबल वर्षा 24 स्थान में अति प्रबल वर्षा और 5 स्थान में अत्यंत प्रबल वर्षा रेकर्ड कर बालेश्वर में सर्वाधिक 246.6 मिलीमीटर वर्षा होती आगामी 24 घंटा पर्यंत राज्यर अधिकांश जिले में हल्का मध्यम धरणर और किसी जिले में प्रबल वर्षा होगा संभावना रही तेबे आज बरगढ़ जिलार किसी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर संपुक्त जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर झड़ वर्षा नहीं सतर्कता जारी कर झारसुगुड़ा संबलपुर सुवर्णपुर नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी और नवरंगपुर जिला को प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी बिजुली नहीं येलो वार्निंग दी जाए अगस्ट 3 तारिख जाए राज्य में अधिकांश जिले में वर्षा लग रही बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाए एपटे पानीर प्रलय भासीगला संसार जनजीवन धन सबकिछि नष्ट प्रकृतिर कराल रूप केते भयंकर हो पारे ताहार छातीथर दृश्य एवं आसामरू आसबार लगी 52 वर्ष रेकर्ड भांगी एतर बन्या जहाँकि लगाण वर्षा और बन्या पानी माड़ी आसवा फल आसाम रे एवं हाहाकार पड़ी केउठी पानी सुअरे कहार सजड़ा संसार भासी जाइए तो आउ केउठी किए निजर आत्मा को हराई सबुदिन एकुटिया हो जाइए तेज एवं सुधा 70 अधिक लोकों मृत्यु हो सारी बेले 5 लाख अधिक लोक संपूर्ण भाव बासहीन हो पड़ते जल प्रलयर यही हृदय विदारक चित्र जी देखुचे सी प्रार्थना करुचे चारिआडे खाली पानी आ पानी पानीर पाटिरे बुड़ी रही हजार हजार लोकों स्वप्न स्मृति आउ आगामी भविष्य गत किछि दिन हेब होइथवा लगाण वर्षा जोगु आसामर विभिन्न जिले में जलबंदी स्थिति लगी रही विशेषकर चराईदेव जोरहाट शिवसागर और गोलघाट भली जिलार अवस्था सबुठारु शोचनीय हो पड़ी गाँ गाँव में छातीए उचार पानी लहड़ी मारुछि रास्ताघाट बिलबाड़ी घरद्वार सबुठी एवं केवल पानीर राजनीति चली लोके निजर भिटामाटी छाड़ी सर्वस्व हराई रिलीफ कैंप रे मुंड गुंजा बाध्य होती छोट छोट पिलांको भोकिला मुह आउ वयस्कों आखिर लुह ए बन्या केते भयंकर ताहा बयान करुछे तेबे आपण माने केउठु वीडियो देखुछंती एवं आपनक जिल्ला रे वर्तमान पाणीपागर स्थिति केउ भली रहिছে निहाती हमको छोट कमेंट माध्यम जणाइबे एवं मु रहिली पुणी देखाबो आगामी एक नुआ अपडेट सहित नुआ वीडियो रे से पर्यंत मते विदाय दियंतु नमस्कार जय जगन्नाथ वंदे उत्कल जननी।